स्मार्ट स्टडी का मतलब सिर्फ ज्यादा आवर्स पढ़ना नहीं बल्कि सही तरीके से पढ़ना होता है ताकि कम टाइम में चीजें अच्छे से समझ आए और लंबे टाइम तक याद रहे। इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ स्मार्ट स्टडी की 3 सबसे पावरफुल ट्रिक्स। फर्स्ट है फोकस सेशन, जब भी पढ़ो बिना डिस्ट्रैक्टेड हुए पूरे फोकस के साथ पढ़ो। सेकंड है एक्टिव रिकॉल एंड स्पेस रिपीटेशन। एक्टिव रिकॉल मतलब जो भी पढ़ा है उसको बुक बंद करो और रिकॉल करो। स्पेस रिपीटेशन मतलब जो आज पढ़ा है उसको 3 दिन बाद फिर 1 वीक बाद रिवाइज करो। थर्ड है वीक सब्जेक्ट्स और वीक चैप्टर्स को अलग से टाइम निकाल के कवर करो। ये 3 स्टडी ट्रिक्स आज से फॉलो करना शुरू कर।